बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। वेलकम टू कैंट पब्लिक स्कूल एंड गर्ल्स कॉलेज ऑनलाइन लर्निंग सिस्टम। वीक 5 डे 1 सब्जेक्ट साइंस यूनिट 2 मटेरियल चैप्टर 4 दैट इज हीट प्रिपेयर्ड बाय मिस फरजाना फैसल। यस टुडेज टॉपिक इज हीट। कैन यू सर्वाइव ऑन द अर्थ दैट इज फ्रीजिंग कोल्ड और ऑन earth that is burning hot? No, yes, we can't live on that type of earth. या बहुत ज़्यादा freezing cold हो या burning hot हो, हम उस पर survive नहीं कर सकते। Heat is important for our life, but neither too cold nor too hot condition are favorable for our existence. By touching objects, you realize that some objects are hotter than other, while some are colder than other. But is your sense of touch reliable to make this comparison? हम easily comparison नहीं कर सकते कौन सी चीज़ कितनी cold है कितनी hot है। In this chapter, we will discuss the real meaning of hot and cold and now know how various things in our surrounding become hot or cold. The main source of heat on earth is sun. Yes, hot and cold. In our daily life, we come across numerous objects. Some of them are hot and some of them are cold. Soup is hot, whereas ice cream is cold. You regard some objects as hotter than other and some as colder than other. Compare your soup with the milk you generally drink every evening. जो आप सूप लेते हैं वो ज़्यादा हॉट होता है, whereas जो हम मिल्क लेते हैं इवनिंग में वो थोड़ा सा माइल्ड हॉट होता है। एंड योर आइसक्रीम विद वाटर विच यू ड्रिंक अलॉन्ग विद एवरी मील। आइसक्रीम ज़्यादा ठंडी होती है, आइसी होती है, whereas वाटर से कम ठंडा होता है। एंड इट देयर इज़ अ वेरिएशन इन द एक्सटेंट ऑफ बींग हॉट एंड कोल्ड। हाउ वुड यू डिसाइड विच ऑब्जेक्ट इज़ हॉटर और कोल्डर than the other? One may rely on his sense, such as touch and vision, etc. But you cannot touch all the hot objects. Also, it is not a reliable method. What does your mother do when you are down with fever? Yes, आपकी मदर क्या करती हैं जब आपको temperature होता है? What is the first thing your doctor does when you tell him or her that you are running a fever? He or she measure your temperature. The degree of hotness or coldness of a body or environment is known as temperature, and temperature is measure of the average energy of the particles in a substance. Mean किसी भी substance को अगर हम measure करेंगे उसका temperature, तो वो measurement होगी उसके particles की energy की, क्योंकि जितनी particles में energy होगी वो उतना fastly move करेंगे, और जितना fastly move करेंगे उतना ही वो object hot होगा। एक्सप्रेस इन टर्म ऑफ यूनिट, वो किस में हम एक्सप्रेस की जाती है? यूनिट्स में। यू नो यूनिट इज अ स्टैंडर्ड मेजर विच इज़ यूज टू एक्सप्रेस अमाउंट्स ऑफ समथिंग। जनरली टेम्परेचर इज मेजर्ड बाय अ यूनिट कॉल्ड डिग्री सेल्सियस एंड इट इज शोन एज डिग्री सेल्सियस। देयर इज अनदर यूनिट ऑफ टेम्परेचर कॉल्ड फॉरेनहाइट। फॉरेनहाइट भी इसकी एक डिग्री है जो कि विच इज़ प्रपोज बाय डैनियल गैब्रियल। मैं आपको अभी बताती हूँ डैनियल गैब्रियल इसमें। Yes, he is Daniel Gabriel Fahrenheit, and in 1724 he proposed the Fahrenheit. However, the Celsius scale is more commonly used all over the world. The normal temperature of our body is 37 degrees centigrade in Fahrenheit. In Fahrenheit scale, this temperature is 98.4 degree Fahrenheit. Do you know how do we measure this temperature? We use a device called thermometer. You are looking the diagram of thermometer to measure temperature. Let's learn about the thermometer. Thermometer is a device that measures temperature. It has two important elements, the temperature sensor, for example, the bulb in a mercury thermometer. ये आपको center वाली tube नज़र आ रही है, ये बल्ब है इन इन मर्करी थर्मामीटर। इसमें क्या होता है, ये रेड कलर का जो मर्करी है एंड स्केल दैट रीड्स द टेम्परेचर। इसके ऊपर साइड पे आपको स्केल भी नज़र आ रहा है, ये इसका इसमें यहाँ से हम इसको काउंट करते हैं। देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ थर्मामीटर सच एज अल्कोहल थर्मामीटर, बाई मेटल
मैकेनिकल थर्मामीटर, गैलीलियो थर्मामीटर, मेडिकल थर्मामीटर, मरकरी इनक्लास थर्मामीटर एट्सेट्रा. अमंग दैम मरकरी थर्मामीटर, यस अमंग दैम मरकरी थर्मामीटर इज मोर कॉमनली यूज. इट वॉज इन्वेंटेड बाई कैपरल फॉरनहाइट इन 1714. Conventional thermometer have either mercury or alcohol in them. Mercury is the ideal element for using in a thermometer because of the following reasons. Mercury is a liquid element. It remains in liquid state for a wide range of temperature. जितना भी ज़्यादा temperature होगा, जितना भी कम होगा, ये liquid ही रहेगा. जो इसके center में आपको red color नज़र आ रहा है, that is mercury. और ये always liquid रहेगा, ये जमेगा नहीं. Mercury being silvery grey in color is easily visible through glass. और ये easily देखा जा सकता है इसमें. इसका जो है मर्करी डज नॉट स्टिक टू द ग्लास सरफेस, और ये ग्लास सरफेस से स्टिक भी नहीं होता. नाउ रीडिंग अ थर्मामीटर, थर्मामीटर हैज़ ग्रेजुएशंस मार्किंग ऑन और स्केल मेड ऑन द बेसिस ऑफ टू टेम्परेचर इन लेबॉरेटरी थर्मामीटर्स. द लोअर फिक्स पॉइंट इज टेकन एज द टेम्परेचर एट विच आइस मेल्ट्स, वाइल द अपर फिक्स पॉइंट इज टेकन एज द टेम्परेचर एट विच वाटर बॉयल्स. A thermometer has a bulb filled with mercury and a glass stem with a thin hollow tube running within it. Tubes and the tube end in the bulb at one end. इसमें जो होता है, हम इसकी ट्यूब जो है इसमें डिप करते हैं. किसी भी अगर सपोज दैट किसी लिक्विड का हम लोग टेम्परेचर मेजर कर रहे हैं, तो द ट्यूब एंड इन द बल्ब इज एट वन एंड एंड इज सील्ड एट द अदर एंड. When the bulb is in contact with the hot object, किसी भी hot object से ये bulb touch होगा, the mercury gets heated and rises in the tube. ये जो नज़र आ रहा है आपको red color में, ये rise होगा. जैसे ही temperature ज़्यादा होगा, ये rise होगा. Called capillary tube. इसे कहते हैं capillary tube. The marking up to which the mercury rises tell us the temperature for the object. यहाँ जहाँ तक ये निशान आपको नज़र आएगा कि कितना मरकरी जो है राइज हुई है, वो हमें टेम्परेचर बताएगा. द थर्मोमीटर दैट डॉक्टर यूज टू मेजर आवर बॉडी टेम्परेचर कॉल्ड क्लिनिकल थर्मोमीटर. इट इज़ जनरली अ मर्करी थर्मोमीटर एंड यूजेज द फॉरनहाइट स्केल. दिस स्केल स्टार्ट फ्रॉम 32 डिग्री फॉरनहाइट एंड इज डिवाइडेड इनटू 180 इक्वल डिवीजन. इन सेल्सियस स्केल ईच डिवीजन मेजर्स अ टेम्परेचर डिफरेंस ऑफ 1 डिग्री सेंटीग्रेड, वेयर एज ईच डिवीजन इन फॉरनहाइट स्केल मेजर्स 1 डिग्री फॉरनहाइट. देयर इज़ अ लिटिल एरो एट 98.4 डिग्री सेंटीग्रेड. 98.4 डिग्री सेंटीग्रेड पे छोटा सा एरो होता है ऑन द ग्लास ट्यूब ऑफ अ क्लिनिकल थर्मामीटर. जो कि क्लिनिकल थर्मामीटर होता है उसमें ये होता है, ठीक है. दैट इज़ द डायग्राम ऑफ मर्करी जो कि आपके उसमें होती है थर्मामीटर में. यस द ट्यूब हैज़ अ कंस्ट्रिक्शन. इसमें जो हमने अभी डिस्कस किया है कि क्लिनिकल थर्मोमीटर पे एरो होता है कहाँ, 98.4 डिग्री सेंटीग्रेड पे, कि ये हमारा बॉडी टेम्परेचर होता है. और जब इससे ज़्यादा एक्सीड करता है टेम्परेचर, दिस मीन वी आर इन फेवर. इट मार्क्स द नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर. द ट्यूब हैज़ अ कंस्ट्रिक्शन नियर द बल्ब. इट इज़ मेड ऑफ इंश्योर दैट मर्करी कैन नॉट गो बैक टू द बल्ब टिल टेम्परेचर इज रीड. ये इस पर एक्सट्रिक्शन होती हैं, जिससे ये हमेशा कंस्ट्रिक्शन होती हैं. इसमें ये शो होता है कि जो है ये इसको एक्सीड नहीं करेगी, मर्करी इससे आगे नहीं जाएगी जब तक हम टेम्परेचर रीड आउट नहीं कर लेंगे. फॉलोइंग आर द स्टेप दैट नीड टू टेकन टू रीड अ थर्मामीटर. शेक द थर्मामीटर विगरसली. पहले तो हमने उसे अच्छी तरह शेक करना है सो दैट द मर्करी गोज़ बिलो द नॉर्मल मार्क, ताकि वो नॉर्मल मार्क से नीचे आ जाए. कीप द थर्मामीटर इधर इन द आर्म पिट और अंडर द टंग. या तो हम ज़ुबान के नीचे रखते हैं, या तो आर्म अंडर आर्म रखते हैं. जिसका टेम्परेचर चेक करना होता है, द पर्सन हुज़ टेम्परेचर इज़ टू बी टेकन वेट फॉर 2 मिनट्स. फिर 2 मिनट के लिए हमने वहाँ रुकना होता है. टेक आउट द थर्मोमीटर एंड रीड द मार्क वेयर एवर द सिल्वर मार्क ऑफ मर्करी एंड जहाँ पर इसका सिल्वर मार्क एंड होता है. थैंक यू.